हेलो दोस्तों, फार्मा ऑफ 65 में आपका स्वागत है। आज हम इस वीडियो में सबसे ज़्यादा यूज होने वाला एक खांसी के सिरप के बारे में जानेंगे, जिसे हम बेनाड्रिल सिरप के नाम से जानते हैं। बेनाड्रिल सिरप को जॉनसन एंड जॉनसन लिमिटेड कंपनी बनाती है, जो मार्केट में 150 ml बोतल के पैकिंग में आपको 130 रुपये के आसपास आसानी से मिल जाती है। बेनाड्रिल सिरप का जो साल्ट कॉम्पोजिशन है उसमें डाइफेनहाइड्रामाइन 14.08 मिलीग्राम, अमोनियम क्लोराइड 138 मिलीग्राम और सोडियम साइट्रेट 57.03 मिलीग्राम के स्ट्रेंथ में प्रेजेंट रहता है। बेनाड्रिल सिरप 3 दवाओं का कॉम्बिनेशन है, डाइफेनहाइड्रामाइन, अमोनियम क्लोराइड और सोडियम साइट्रेट, जो खांसी से राहत देता है। जिसमें डाइफेनहाइड्रामाइन एक एंटी एलर्जिक है, जो एलर्जी के लक्षणों जैसे नाक बहना, आँख से पानी आना या छींक आने की स्थिति में राहत पहुंचाता है। और अमोनियम क्लोराइड एक एक्सपेक्टोरेंट है, जो बलगम कफ की चिपचिपाहट को कम करता है और श्वास नली से इसे बाहर निकालने में मदद करता है। तथा सोडियम साइट्रेट एक म्यूकोलाइटिक है, जो कफ को पतला तथा कम चिपचिपा बनाता है। इस प्रकार से ये तीनों दवाएं मिलकर खांसी से आराम दिलाने में मदद करती है। इस सिरप का यूज खांसी, कफ और खांसी के साथ हुए एलर्जी के कारण नाक से पानी बहना, आँख से पानी गिरना, छींक आना तथा गले में खराश रहना, इन सब कंडीशन में आप इसका यूज कर सकते हैं। बेनाड्रिल सिरप का जो डोज है उसमें 2 वर्ष के कम उम्र के बच्चों में ना करें। अगर बच्चे की उम्र 2 से 5 वर्ष के बीच में है तो 2.5 ml दिन में 3 बार, 6 से 12 वर्ष के बच्चों में 5 ml दिन में 3 बार और 12 वर्ष से ऊपर या एडल्ट में 10 ml दिन में 3 बार लेने की सलाह दी जाती है। इसकी साइड इफ़ेक्ट की बात करें तो जो मोस्ट कॉमन साइड इफ़ेक्ट है उसमें चक्कर आ सकता है, नींद आ सकता है, पेट दर्द या एलर्जिक रिएक्शन हो सकता है। कोई भी महिला ड्यूरिंग प्रेगनेंसी या बच्चों को मिल्क फीड करा रही है तो खुद से कोई मेडिसिन यूज ना करें। उसको यह सिरप नॉट रिकमेंडेड है या करने से पहले किसी डॉक्टर या फिजिशियन से सलाह जरूर ले लें।